शहर के कई इलाकों में अब्र रहमत जहमत बन गई। मनामा के इलाके गंजे सुधवा में जेर तामीर दीवार गिर गई। 6 अफराद मलबे तले दब गए। तमाम अफराद क्रिकेट खेल रहे थे कि बारिश होने पर दीवार से जाकर लग गए और फिर सब पर कयामत गुजर गई। 4 अफराद जान बहक, 2 को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। जी बिल्कुल, ये मनावा के इलाका गंजे सदवा में बारिश के बाद जेर जमीन दीवार की जो दीवार थी वो गिर गई थी। पुलिस का कहना है कि दीवार गिरने से 6 अफराद जो थे वो मलबे तले दब गए थे और 4 अफराद की लाशें जो है वो अजायब कुआ से निकाल ली गई हैं। पुलिस का कहना है कि 2 अफराद को जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया है, मनावा हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया है, जहां पर उनकी हालत जो है वो तशवीशनाक बताई जा रही है। पुलिस की जानिब से ये भी कहा जा रहा है कि ये वाकया उस वक्त पेश आया जिस वक्त तूफानी बारिश हो रही थी और जो नौजवान थे वो ग्राउंड में क्रिकेट खेल रहे थे कि बारिश से बचने के लिए तमाम नौजवान दीवार के साथ आके लग गए और दीवार जो थी वो जेर तमीर होने के बायस जमीन गिर गई और तमाम जो नौजवान थे वो मलबे तले दब गए।